बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुबशर सदीक आपकी खिदमत में हाजिर है। तो अल्हम्दुलिल्लाह नया किचन जो है तैयार हो गया है। तो पूरी मुकम्मल तैयारी जो है इस किचन की, चूल्हे जो बनाए गए हैं, जो अवन बनाए गए हैं, उनकी वीडियो जो है वो आप यूट्यूब पे विज़िट करें चैनल को, और वहाँ पे आपको मिल जाएगी। और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में इस प्यारे से किचन में कुकिंग की जाएगी, और इसके साथ ही मट्टी का किचन भी बनाया जाएगा, 3-4 मट्टी के अवन भी बनाए जाएंगे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।